जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मैं हूं जुल्फ़िकार चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बजवाल डेयरी फार्म। और आज आपको इस हेफर के बारे में बताना है कि इसको आई क्रॉस करवाया है और इसका जो सेमन स्ट्रा है जनाब, ये आप देख सकते हैं। इसकी लिखाई यहाँ पे वीडियो में वाज़ेह नहीं है क्योंकि इस पर बहुत बरीक होती है, तो इसकी भी मैंने स्क्रीन पे लगा दूँगा। जो फुल कैटलॉग है, इसकी रजिस्ट्रेशन है, आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। और सर्च करने के बाद जब सर्च करते हैं तो मेन चीज़ जनाब आप लोगों ने देखनी होती है कि बुल कैटलॉग जब डालते हैं तो उस पर कैटलॉग बुल का पूरा प्रोफार्मा खुल जाता है। कि मेन चीज़ जो होती है वो आपने देखनी होती है टीपीए कितनी है, उसके बाद फर्टिलिटी, उसके जो डॉटर प्रेगनेंसी रेट हो गया, उसके बाद टीट लेंथ, टीट प्लेसमेंट, उसके बाद में स्टेटस के इशूज़ में कितने हैं। ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रख जनाब सेमन की सिलेक्शन किया करें। और जनाब इस हेफर को आज देखें, आज इसकी पूरी जो एज है वो 13 मंथ हो चुकी है। 4 दिसंबर 2025 की जनाब, सॉरी 4 दिसंबर 2024 की इसकी पैदाइश है और आज 4 जनवरी है। और इसको जनाब इस सेमन से क्रॉस करवाया जो पहले भी स्टार दिखा चुका हूँ मैं आपको, और ये दोबारा भी अभी आप देख सकते हैं। तो इसका जो सेमन पे कैटलॉग है बुल का, वो भी मैं स्क्रीन पर लगा दूंगा जनाब, ज़रूर देखिएगा और सर्च कीजिएगा। तो बताइएगा जनाब, सबसे ज़रूरी जो चीज़ होती है जो फर्स्ट टाइम में हेफर्स होती हैं और कम उम्र की होती हैं, उनका सबसे पहले तो जनाब देखा करें कि हाइट कितनी है। आज इसकी जो हाइट है ये पूरी 4 फुट तो 5.25 इंच है। और इसका वज़न जो कंडे पे डाल के चेक किया गया है वो 380 kg इसका इस तरह लाइव वेट है। तो इतने वेट पे क्या करें, जब ये अपनी प्रेगनेंसी डेट पे पूरे 9 मंथ करती हैं तो ये बिल्कुल अपनी वेट हाइट में फिट हो जाती हैं। तो जनाब इस तरह की सिलेक्शन किया करें। और जनाब हम तो आप लोगों को इतनी बता सकते हैं और दिखा सकते हैं। तो जनाब अपनी दुआ में याद रखिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो जनाब फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।